In the new topic, welcome to all. In the new topic, inflammation. What is inflammation? First question is that what is inflammation? Inflammation is the response of body, physical response of the body and primary response of body against any disease causing pathogen or any microbe or any toxic chemical. Now, how you can detect that it is inflammation? There are mainly four symptoms in the case of the acute inflammation: redness, swelling, hot, and pain. That is also known as in the Greek words, rubor, dolor, color, all these words. Now, the stages of the inflammation in the pathology. In this lecture of pathology, we are going to study and elaborate about the inflammation. The first stage of the inflammation is the transient contraction. You guys are knowing that only that in the previous knowledge that inflammation is due to the vasodilation of the vessels, but it is not true. The first stage of the inflammation is transient contraction, then after vasodilation, then vasopermeability. How inflammation cause? Transient contraction first is, then vasodilation, then vasopermeability. Why transient contraction? Transient contraction is the response of body that is showing that there is the inflammation or there is the damage of the cells, damage of the tissue that led to the shrinking of the blood vessel first. Then lot of the chemicals like as the leukocytes mainly that are responsible for the inflammation, they get transferred there and the blood flow increases and vasodilation occur. So how? First transient contraction, then vasodilation. Vasodilation kaun kaun se chemicals se karaya jata hai? To vasodilation ko karane wale chemicals hain nitric oxide. Nitric oxide ye produce kahan se hota hai? Epithelial cells से, epithelial cells of the endothelium cells of the blood vessels nitric oxide produce होता है. Nitric oxide central nervous system में एक inhibitory chemical, inhibitory neurotransmitter के तरीके से भी work करता है. हम जानते हैं ना अपने central nervous system में जो inhibitory neurotransmitter है mainly वो कौन-कौन से हैं? GABA, glycine. मेनली दोनों इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर, लेकिन ये नाइट्रिक ऑक्साइड जो है ये भी एक इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर के तरीके से वर्क करता है. अदर जो न्यूरोट्रांसमीटर हैं, अदर जो केमिकल्स हैं जो वैजोडाइलेशन कराते हैं, प्रोस्टाग्लैंडिन I2, प्रोस्टाग्लैंडिन E1, E2, D2. तो आप ऐसे याद कर सकते हैं, डी से स्टार्ट करते हैं, प्रोस्टाग्लैंडिन डी ई एंड E1 E2, डी प्रोस्टाग्लैंडिन D2 E1, E2 and I2. ये सारे जो हैं वो वैजोडाइलेशन कराते हैं. तो इसके बाद वैजोडाइलेशन हो गया, तो वैजोडाइलेशन से हमें मिला क्या? इन्फ्लामेशन तो नहीं हुई. तो इन्फ्लामेशन कराने के लिए हमें रेडनेस चाहिए एक पर्टिकुलर प्लेस पे, और उसके अलावा मुझे वहाँ पे पेन होना चाहिए जिससे कि हमारी बॉडी को पता चल सके कि कोई माइक्रोब्स अंदर गया है. ये प्राइमरी रिस्पॉन्स होता है बॉडी का. फिर तो बॉडी कलर चेंज हुआ, तो इसमें क्या होता है? वैसोपरमेबिलिटी. जब वैसोपरमेबिलिटी होती है उस बेसिस पे पता चलता है इन्फ्लामेशन हुआ कि नहीं. क्योंकि वैसोपरमेबिलिटी नहीं होगी तो कलर भी नहीं आएगा, रेड कलर अपीयर नहीं होगा, पेन नहीं होगा, क्योंकि हमारे वहाँ पे प्रोस्टाग्लैंडिंस रिलीज़ नहीं हो पा रहे हैं. प्रोस्टाग्लैंडिंस रिलीज़ नहीं होंगे, ल्यूकोसाइट्स वहाँ पे माइग्रेट नहीं कर पाएंगे. तो मेन करैक्टरिस्टिक फीचर जो है, मोस्ट करैक्टरिस्टिक फीचर इन्फ्लामेशन का है, वो कौन सा है? वैसोपरमेबिलिटी. जब वैसोपरमेबिलिटी हो जाएगी तभी हम कहेंगे इन्फ्लामेशन स्टार्ट हो गया है. तो वैसोपरमेबिलिटी की स्टेजेस देख लेते हैं. हम बात करते हैं, सबसे पहले हमने अभी तक पढ़ा था, अभी तक जानते हैं हम कि न्यूट्रोफिल्स जो होती हैं वो माइक्रोफेगोसाइटिक सेल्स होती हैं, और फर्स्ट ल्यूकोसाइट होती हैं जो किसी भी इन्फ्लामेशन में या किसी भी पैथोजन के आने पे रिस्पॉन्स करती हैं. फर्स्ट रिस्पॉन्स किसका होता है? न्यूट्रोफिल्स का. तो हम जानते हैं न्यूट्रोफिल्स प्रेजेंट कहाँ होती हैं आखिर ब्लड में? न्यूट्रोफिल्स प्रेजेंट इन द सेंटर ऑफ ब्लड फ्लो इन द वेसल.
वेयर न्यूट्रोफिल्स आर प्रेजेंट, न्यूट्रोफिल्स आर प्रेजेंट इन द सेंटर ऑफ ब्लड फ्लो इन द वेसल्स, वेसल्स आर वेन्स, आर्टरीज, कैपिलरीज, वेन्यूल्स, आर्ट्रियोल्स एंड ऑल दीज वेसल्स इन द सेंटर ऑफ ब्लड फ्लो, इन द सेंटर ऑफ ब्लड फ्लो इन एनी वेसल न्यूट्रोफिल्स आर प्रेजेंट, हाउएवर आरबीसी आर प्रेजेंट इन द पेरीफेरी. सो फॉर माइग्रेशन न्यूट्रोफिल कैम एट द साइट ऑफ इन्फ्लामेशन बाई कीमोटैक्सिस. तो होता क्या है, न्यूट्रोफिल्स में जो होती है साइट ऑफ इन्फ्लामेशन, जहाँ पे इन्फ्लामेशन हुआ है वहाँ पे कीमोटैक्सिस होता है. कीमोटैक्सिस किसके वाया होता है, बाई कीमोटैक्सिंस, सर्टेन केमिकल्स दैट आर कीमोटैक्सिंस. आगे हम बताएंगे कि कीमोटैक्सिंस और कीमोसिंस में क्या डिफरेंस होता है. तो न्यूट्रोफिल्स जो होते हैं कीमोटैक्सिंस, कीमोटैक्सिंस कौन कौन हो सकते हैं, वो बैक्टीरिया के द्वारा भी रिलीज किए जा सकते हैं, वो ब्लड से भी रिलीज किए जा सकते हैं केमिकल्स जो कीमोटैक्सिंस हों, वो डेड सेल्स से भी रिलीज किए जा सकते हैं. तो कीमोटैक्सिंस के रिसोर्सेज कौन कौन से हैं, बैक्टीरिया, ब्लड सेल्स और डेड सेल्स ऑफ बॉडी, इन सब के द्वारा ये रिलीज किए जाएंगे. और रिलीज कैसे होते हैं, इंडोथीलियल कॉन्ट्रैक्शन. जो इंडोथीलियम होती है हमारी जो वेसल्स होती हैं वो किससे सराउंडेड होती हैं, इंडोथीलियम और बेसमेंट मेम्ब्रेन. तो इंडोथीलियम कॉन्ट्रैक्शन की वजह से कीमोटैक्सिंस रिलीज हुए. तो सबसे पहला क्वेश्चन आता है ये इन्फ्लामेशन हुआ किस वजह से, तो इन्फ्लामेशन हुआ वेन्यूल्स की वजह से. तो वो अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि वेन्यूल्स की वजह से इन्फ्लामेशन क्यों हुआ. इंडोथीलियल कॉन्ट्रैक्शन ऑकर्स ओनली इन द वेन्यूल्स. क्यों, क्योंकि जो इंडोथीलियल जब कॉन्ट्रैक्शन सिर्फ वेन्यूल्स में होगा तो बैक्टीरिया, ब्लड से जो केमिकल्स रिलीज होंगे, बैक्टीरिया से जो केमिकल रिलीज होंगे, कीमोटैक्सिंस, डेड सेल से जो केमिकल रिलीज होंगे, वो सारे वेन्यूल से ही रिलीज होंगे. तो जब तक वेन्यूल्स में इंडोथीलियल कॉन्ट्रैक्शन नहीं होगा तब तक ये जो सारे न्यूट्रोफिल्स हैं या कोई भी केमिकल है वो यहाँ बाहर रिलीज नहीं हो पाएगा.